पहले नाकाम होना पड़ता है। आदिल भाई, जिंदगी जीने से पहले नाकाम होना पड़ता है। एक शायर का नाम होने से पहले उसे बदनाम होना पड़ता है। एक शायर का नाम होने से पहले उसे बदनाम होना पड़ता है। चलती थी मेरी जिंदगी उसके बिना भी, चलती थी मेरी जिंदगी उसके बिना भी, मगर अब सांस लेने से पहले उसका नाम लेना पड़ता है। हो गया हूँ बदनाम इस कदर उसकी चाहत में, इस लाइन पे जरा तवज्जो देना। हो गया हूँ बदनाम इस कदर उसकी चाहत में कि अपनी पहचान बताने से पहले बदनाम शायर जावेद कहना पड़ता है। दो लाइन के हैं, जरा पेश कर रहा हूँ मिसाल के लिए। ये जरूरी तो नहीं कि फूल सिर्फ पेड़ पर खिले, ये जरूरी तो नहीं कि फूल सिर्फ पेड़ पर खिले, मैंने देखा है उसकी कमर पर तितली को बैठे हुए। एक गुलाब को उसने अपने हाथ में क्या लिया, एक गुलाब को उसने अपने हाथ में क्या लिया, कांटे भी बोल उठे काश हम भी एक फूल होते। सुनो तुम कभी दिन में बाहर मत निकलना, सुनो तुम कभी दिन में बाहर मत निकलना, क्योंकि चांद कभी दिन में नहीं निकलता है। आज का मौसम इतना अच्छा हो गया उसकी वजह से, किसकी वजह से वो बताता हूँ मैं, गर्मी की वजह से उफ क्या करा उसने, गर्मी की वजह से उफ क्या करा उसने, सारे शहर पर ठंडी हवाएं चलने लगी। एक लड़की थी जिसपे मैं मरता था, एक लड़की थी जिसपे मैं मरता था, एक लड़की थी जिसे मैं बेइंतहा प्यार करता था, डरता था उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करने में, डरता था उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करने में, रखती थी वो भी कदम सबर सबर कर मेरे गली मोहल्ले में, रहता था उसे भी मेरी मोहब्बत का ख्याल, रहता था उसे भी मेरी मोहब्बत का ख्याल, जिस दिन नहीं आता था उसे देखने, होता था उसे भी बात का मलाल, अपने पसंद का कुछ इस तरह से इजहार करती थी वो, अपनी पसंद का कुछ इस तरह से इजहार करती थी वो, मुझे देखती थी तो बस देखती ही रहती थी वो, अपनी पसंद का कुछ इस तरह से इजहार करती थी वो, मुझे देखती थी तो बस देखती ही रहती थी वो, मेरी यादों को सजाकर रखती थी अपनी डायरी में, मेरी यादों को सजाकर रखती थी वो अपनी डायरी में, कभी कभी लिख देती थी मेरा नाम भी अपनी शायरी में। एक लड़की थी जिससे मैं मरता था, एक लड़की थी जिसे मैं बेइंतहा प्यार करता था। दो लाइन का शेर है वो, सितारे चमकते हैं चांद की रोशनी से, सितारे चमकते हैं चांद की रोशनी से, और चांद भी चमकता है उसके चेहरे की रोशनी से, चांद की काली चांदनी में रात के काले अंधेरे में, चांद भी निकल पड़ता है उसे देखने सुबह सवेरे में। ये मैं शहर मुरादाबाद से आया हूँ, और शहर मुरादाबाद और लखनऊ के बीच का एक कॉम्बिनेशन है छोटा सा, हमारा शहर मुरादाबाद पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है, तो पीतल के बनते हैं आइटम, तो दोनों का कॉम्बिनेशन है, जरा गौर समझिएगा। मैं मुरादाबाद वाला हूँ वो लखनऊ वाली है, मैं मुरादाबाद वाला हूँ वो लखनऊ वाली है, मैं पीतल वाला हूँ वो नवाबों वाली है, मैं स्टेशन वाला हूँ वो एयरपोर्ट वाली है, मैं मूंग की दाल वाला हूँ वो टुंडे नवाब वाली है, मैं स्टेशन वाला हूँ वो एयरपोर्ट वाली है, मैं मूंग की दाल वाला हूँ वो टुंडे नवाब वाली है, मैं बदनाम वाला हूँ वो तहजीब वाली है, मैं एक मिसरे वाला हूँ वो पूरी गजल वाली है, मैं जमीन वाला हूँ वो आसमान वाली है, एक आदत हम दोनों में पहचान वाली है, सिर्फ एक आदत हम दोनों में पहचान वाली है, मैं हिंदुस्तान वाला हूँ वो हिंदुस्तान वाली है, खाली बैठे बैठे रास्ता कटता हूँ, खाली बैठे बैठे रास्ता कटता हूँ, शुक्रिया आप सबकी मोहब्बत का, अब मैं चलता हूँ। रिकॉर्ड योर पोइट्री शायरी स्टोरी विद म्यूजिक ओनली ऑन नोजोटो ऐप। Download the app now.